हेलो फ्रेंड्स, आम नेहा। तो क्वेश्चन ये है कि माइक्रोवेव में हम कौन कौन से बर्तन यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहला है बर्तन, यहाँ इस तरीके से ये एल्युमिनियम मोल्ड आता है जिसमें हम मफिन्स अपना बनाते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से आते हैं, मार्केट में इजीली अवेलेबल होते हैं ये। और दूसरा बर्तन होता है ये हमारा, इस तरीके से ये बॉल आते हैं। इनके ऊपर डिस्क्रिप्शन में लिखा रहता है जब भी आप खरीदते हैं ये माइक्रोवेव सेफ है या नहीं। और तीसरा है ये बोल आते हैं, प्लास्टिक के बोल होते हैं, ये हार्ड प्लास्टिक के बोल होते हैं, इन्हें आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से कांच के जो बॉल आते हैं बड़े छोटे, उन्हें भी यूज़ कर सकते हैं हम। और ये चाइना बोन जो मग होते हैं, छोटे बड़े मग जो भी हों चाइना बोन, उन्हें हम यूज़ कर सकते हैं। और कुछ इस तरीके से केक टिन मेरे पास है, एक ये और एक ये दूसरा इस तरीके से जो केक टिन आता है, इसे भी हम इजीली डाल करके हम माइक्रोवेव में यूज़ कर सकते हैं। एल्युमिनियम है ये। तो इस तरीके से बर्तन आप यूज़ कर सकते तो अब आप भी पूछ सकते हैं कुकिंग से रिलेटेड कोई भी सवाल बोलो ऐप पे। लिंक दिया हुआ है डाउनलोड करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप ऐसे लाखों सवालों के जवाब पा सकते हैं, वो भी हमारे कुकिंग एक्सपर्ट्स द्वारा, और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो अभी डाउनलोड करें बोलो ऐप।